जी, आ गए हमारा पास बोमा कंपनी का प्रेशर कुकर। ये देखो 6 लीटर है, बोमा कंपनी है, ओरिजिनल प्रेशर कुकर है। और इसमें देखो 1000 वाट है, 6 लीटर है। और ये आपको चेक करते हैं, अभी देखो, इधर देखो, इसमें ये देखो हमने पानी डाला है, ठीक है। इसमें आप जो है ना, इसमें ये सिस्टम भी है, देखो, ये जो बफ से चीज़ पकाते हैं ना। और इसमें ये चिप्स का सिस्टम भी है, देखो ये चिप्स के लिए, ये देखो इसका। किस भाई बहन को भी चाहिए हमारा साथ व्हाट्सएप पर रब्ता करें। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0315 90 75 312। और आल पाकिस्तान डिलीवरी है हमारा पास। ये कारखानों पिरानो मार्केट न्यू बी ब्लॉक 14 नंबर दुकान में मिल जाएगा, शिरवली इलेक्ट्रॉनिक्स में। और ये कारखानों में इसका रेट जो है 18,000 17,000 रेट है इसका, आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 15,000 में। ये देखो, ये इसका काम है, देखो ये इस तरह अच्छी काम करेगा इंशाल्लाह। बेहतरीन प्रेशर कुकर है, ये सिस्टम है इसमें। ये देखो, आप कर सकते हो इसमें, इधर देखो, इसमें आप ये सब कुछ कर सकते हो। ये देखो, ये इसका काम है, देखो ये इस तरह अच्छी काम करेगा इंशाल्लाह। बेहतरीन प्रेशर कुकर है।